एक दफा की बात है, एक छोटा सा शेर सबसे ज्यादा जोर से दहाड़ना चाहता था। उसने गहरी सांस ली और जोर से बोला, रोआ चू। लेकिन जोर से दहाड़ने की बजाय उसे इतनी जोर की चीख आई कि एक छोटी सी चिड़िया आकर उसकी नाक पर बैठ गई। जंगल के तमाम जानवर हंसने लगे और छोटा शेर भी अपनी हंसी ना रोक सका। चिड़िया मुस्कुराई और बोली, तुम्हारी छींक तुम्हारी दहाड़ से भी ज्यादा मजेदार है। उस दिन के बाद छोटे शेर ने सीखा कि दूसरों को हंसाना भी उतना ही खास होता है जितना सबसे ताकतवर होना।